अरे भाई पूरा कार हिल रहा है, गिरा गिरा गिरा। अरे अरे ये क्या हो रहा है? ये देखो नीचे ट्रैक्टर, ऊपर जेसीबी, उसके ऊपर कार। वाह, लेकिन ये तो सब कुछ दिन दिन गिरा दिया। वाह, देखो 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 कितने सारे कार्स है। चलो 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 काउंट करो। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12। वाह, ये देखो गाइस, आज रेस होने वाला है इन 3 कारों के बीच में। 3 है, 1 2 और 3 कारों के बीच में। आपको क्या लगता है कौन जीतेगा? चलो चलो देखते हैं। तो फर्स्ट कार आने वाला है इधर से। अरे ये क्या, इसमें तो रोड खराब है, कैसे जा पाएगा? ओ ये तो गिर गया। चलो नेक्स्ट। अरे ये तो गिर गया है। ओ भाई ये दोनों गया। अरे यहाँ से तो ट्रैक्टर आ रहा है, ये भी तो गिर जाएगा। चलो देखते हैं। ओ नो, ट्रैक्टर भी गया। ये दो गाइस, जीप आ रहा है अब। अरे जीप, ओ नो, जा जीप भी चला गया। फरारी कार, रेसिंग कार गाइस। ओ ये भी गया। ओ देखो देखो कितना सारा कार नीचे गिर गया है। अब क्या होगा? इनको तो उठाना पड़ेगा। इसके लिए जेसीबी का जरूरत है, तो चलो जेसीबी को बुलाते हैं। लेकिन ये क्या, यहाँ पर तो जेसीबी और सारे गाड़ियां मिलकर पार्टी शर्टी कर रहा है। ओ भाई, अरे अरे ये भी तो गिर गया है। अरे यार ये तो गिरा भाई कार है, चलो इनको भी गिरा देते हैं। ओ भाई यहाँ पर बहुत सारा कार गिरा हुआ है। ये देखो ट्रैक्टर, तुम भी जाओ, तुम भी गिर जाओ। अब ये क्या? अरे देखो ये जेसीबी इस वाले कार के ऊपर आ गया है। अब ओ भाई इसे तो मार रहा है ये जेसीबी। ओए नहीं मुझे, मैं जाऊंगा। ये भी चला गया भाई। अब तो इसे ही जाना पड़ेगा। नहीं, ये छोटा वाला जेसीबी को पहले ले जाते हैं हम। चलो देखते हैं ये क्या कर सकता है। अरे आ जाओ। नहीं भाई, ये भी फंस गया है। अब इस बड़ा वाला जेसीबी का ही जरूरत है। देखो एक बार बड़ा जेसीबी को। चलिए, इतना सारा कार को तुम उठाएगा ये वाला जेसीबी। इसे घुमा देते हैं और अब इसके टायर में फंसा कर देखो इसके टायर में फंसा दिया। अब यहाँ से पकड़ के हम इसको उठाएंगे। ओ भाई नहीं आ रहा है। ओ भाई चलो, आ गया। छोटा जेसीबी को बचा लिया गया है। अरे ये क्या? ओ इसने देखो, ये तो पूरा कार को ही उठा लिया है ऊपर। वाओ, इसको इधर रखते हैं। ये क्या, यहाँ पर कितना सारा कार है। ये सब देख रहे हो, ये कैसे गिर गया है इसको। ओ उधर देखो, अरे उधर तो ट्रक है। ओ भाई, दो कार, ये दो। ओ लेकिन यहाँ पर तो ये कार सब गिरे हुए हैं। तो चलो इसका कुछ काम नहीं है। चलिए फड़ा जेसीबी, फिर से इसको इधर लगाओ और खींच लो बाहर। देखो आ गया ना। ओ इसको इधर रखते हैं और एक और कार को। अरे ये तो खुद ही गिर गया। चलो एक बार फिर से इसको उठाते हैं। अरे हेल्प भाई, हेल्प। चलो वाओ, आ गया है। इतना सारा कार और एक जेसीबी, ये तो नाइंसाफी है। तो हमें और हेल्प चाहिए। तो किससे हेल्प लिया जाए? डंपर ट्रक से। चलो डंपर ट्रक। तो देखो गाइस, ये है डंपर ट्रक। देखा यहाँ पर लिखा भी है डंपर, राजा डंपर। ओ ये देखो, तो ये जाएगा अब हेल्प करने के लिए वहाँ पर। लेकिन ये क्या ये तो सब कुछ दिन गिरा दिया।
ओ भाई ये तो टूट गया। देखो गाइस ये तो टूट गया है, मुझको मार पड़ेगा घर से। ये देखो टूट गया। अरे नहीं नहीं नहीं, ये टूटा नहीं है, ये तो ऐसे ही है। मतलब अगर कोई काट होगा तो ये जाके ऐसे करके फेंक दे। अरे गिर गिर गिर, देखा, ये ऐसा वाला कार है भाई। इधर देखो गाइस ये क्या है। ओ देखा देखा, दो दो कार के ऊपर खड़ा हुआ है बंदा। ओ भाई ये तो जा रहा है, पर ये तो गिर जाएगा। ओए क्या करूं, गिरा दूं? देखो ये भी आता है नीचे ऊपर, गिरा दूं? चलो ओए, अरे भाई ये तो गिर गया। जा तू भी जा। देखो भाई लोग आ गया है नया ट्रक। ओ इसको इधर से घुमाओ। अरे ये तो बाहुबली वाला ट्रक है, देखो प्रभास, ये देखो बाहु 2 टर्म ट्रक, मतलब ट्रक। ये तो बाहुबली का ट्रक है भाई, महेशमती से आया है। तो ये क्या करेगा? ये भी क्या घुस जाएगा? नहीं, अरे वो भाई ये भी तो घुस गया। अरे अरे ये क्या हो रहा है? ये देखो नीचे ट्रैक्टर, ऊपर जेसीबी, उसके ऊपर कार। वाह इधर से देखो भाई, ये भी क्या गिरे जाएगा? चलो देखते, आ गया। चलो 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 देखते हैं कैसे। अरे ये तो गिर गया। अरे इधर तो एक जेसीबी गिरा हुआ है, जेसीबी है ना? हाँ देखो देखो देखो, जेसीबी नहीं है। लेकिन इन सबको उठाऊंगा कैसे अब तो लगता है इसको अपने हाथ से ही उठाना पड़ेगा। तो चलो उठाओ। क्या है ये तो जेसीबी है, चलो इधर रखते हैं। ये क्या? अरे ये तो बाहुबली वाला ट्रक है, इधर रखते हैं। एक और ट्रैक्टर इधर। ये तो कार है भाई, मैक्वीन वाला कार, वो भी व्हाइट में, पहले देखा है आपने। देखो 95 भी लिखा हुआ है। इसको इसके ऊपर रखते हैं। ये वाला ट्रैक्टर, इसको इधर रखते हैं। ओ भाई क्या सुपर कार है ये तो। वो देखो साइलेंसर भी है इसका। वाओ, इसको इधर रखते हैं। भाई फरारी कार, ये तो फॉर्मूला रेस में जो खेलते हैं ना वो वाला कार है भाई। इसको ही महंगा कार है, इसको इधर रखते हैं। अब एक और, वाओ एक और, ऊपर से ऑरेंज नीचे से ग्रीन, वाओ इधर रखते हैं। भाई इतना सारा। चलो एक काम करते हैं, असिस्टेंट गेटवे को। ओ देख क्या है इसमें। ओ एक जीप है भाई, जीप इधर रखते हैं जीप को। ये तो कार, एक और मैक्वीन वाला कार है, तो पिंक गया, येलो गया, ऑरेंज गया, ब्लू गया। ये क्या है भाई? ओ ये तो जीप का है जो सामने लगता है। चलो लगाओ लगाओ लगाओ। ये जो जीप है ना, इसका यहाँ पर लग जाएगा। पर अरे ये तो टूट गया। लग जा भाई, नहीं भाई लग जाओ। देखो लग गया, वाओ। चलो इसको इधर रख दे। अरे भाई ये जेसीबी इधर आ भाई। ओ देखा, ओ पावरफुल हाई स्पीड जेसीबी। अरे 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 तो गिर जाएगा। नहीं, चलो इसको इधर रखते हैं। ओ ये क्या? ये तो ड्रिल करने वाला आदमी है जो रोड ठीक करता है। अरे भाई पूरा कार हिल रहा है। गिरा गिरा गिरा। देखो यहाँ पर सब गिर चुका है। ये तो एकदम नीचे चला गया भाई। उठाओ उठाओ उठाओ, रख दो यहाँ पर। और क्या है? अरे यहाँ पर 2 कार और है। देखो ये लो इधर, देखो फ्लू इधर। वाओ देखो इतना सारा। ओ भाई मजा आ गया। ओ भाई इधर देखो, ये क्या हो गया? ये तो एक्सीडेंट हो चुका है इस वाले गैरेज में। तो अब क्या करो? इधर, अरे ये तो जेसीबी है। चलो चलो चलो, इसके मदद से ही सब कुछ ठीक कर से आ गया है जेसीबी। पर इसे पहले ये इसको नीचे करते हैं भाई। अरे ये क्या हुआ?
इससे ऐसा करके नीचे करते हैं। क्या एकदम कब आएगा देखते हैं। नहीं, अरे ओ भाई उठ जा भाई। अरे ये तो और भी उल्टा हो गया। तो अब इसके मदद से इधर जाओ, इसको लगाओ। आजा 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 भाई, देखा आ गया शो। वो इसके इधर। ओ भाई ये पर तो हमारा जेसीबी गिर चुका है, देखो। अरे भाई ये क्या हो रहा है भाई, ये देखो इधर इतने सारे कांच। ये देखो वो, अरे ये तो टूट गया है फिर से। ओहो, इसको ऐसे करके लगाओ। अरे भाई लग जा यार, तो नहीं लगेगा। देखो अरे दो है ना, इसको इन दोनों में फंसाना है। तो चलो, देखा फिट हो गया ना। ओ देखो यहाँ पर जेसीबी का क्या हो चुका है। इसको ऐसे रखते हैं, ऐसे ट्रैक्टर को ऐसे, ठीक है। एक तो अरे ये तो समझ वाला कार है, इसको ऐसे हेवी। ओ ये देखो, वाओ। और आजा आजा, चल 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 जा। ओ भाई क्या हो रहा है, चलो तो बाय बाय।